दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा कि हमें हिचकी क्यों आती है? हमें तो बचपन से यही बताया गया है कि जब कोई हमें याद करता है तब हमें हिचकी आती है। असली कारण क्या है, आइए जानते हैं। देखो, हमारे लंग्स के नीचे जो पेट के ऊपर एक डाइफॉस्फेट लेते हैं ताकि लंग्स को जगह मिल सके अपने अंदर हवा भरने के लिए। पर होता क्या है, जब हम जल्दी जल्दी खाना खाते हैं या फिर इतना ज्यादा खाना ठूस लेते हैं, पेट में जगह ही नहीं बचती, तब हमारा पेट फूल जाता है और इसके फूलने की वजह से डाइफॉस्फेट लग जाते हैं और इसकी वजह से हमें हिचकी आने शुरू हो जाती है। को पता था? हमें कमेंट में जरूर बताइएगा।